नमस्कार मेरे प्यारे सब्सक्राइबर्स। आज हम लोग जो पैडल होता है मशीन का, सिलाई मशीन का, उसका अनबॉक्सिंग करने वाले, उसको असेंबल करने वाले हैं। साथ ही साथ जानेंगे इसके प्राइस वगैरह के बारे में। वो वीडियो को लास्ट में, क्योंकि आप लोग क्या करते हैं कि वीडियो को स्किप करके वीडियो को जाते हैं, इससे हमारे चैनल को लाइक कीजिए। और अगर आपके ज़िंदगी में ऐसा कुछ चीज़ वगैरह है जिसे असेंबल करना चाहते हैं, अगर आपकी समस्या हो तो कमेंट करने में वीडियो प्रोवाइड कर दूँगा। इस प्रकार के वीडियोज़ के लिए हमारे चैनल पर बने रहिएगा, क्योंकि इस वीडियो को बनाने का मकसद सिर्फ होती है कि आप लोग को मोटिवेट करें किस प्रकार से असेंबल किया गया। बहुत प्रकार के वीडियो हमारे चैनल पर मिलते हैं, अक्सर आपको देखने को मिलेगा। मोबाइल फोन का, कंप्यूटर अनबॉक्सिंग, सही वीडियो अनबॉक्सिंग का, असेंबल का, हर प्रकार की वीडियो बनाते हैं। तो जैसे जैसे आप लोग का डिमांड होता है, सिलाई मशीन का वीडियो अनबॉक्सिंग वाला है, उसे वो ज़रूर देख लीजिएगा, क्योंकि डिफरेंट टाइम्स के जो सिलाई मशीन है उसके बारे में बताते रहते हैं, कौन सा बढ़िया है कौन सा खराब है, सारा डिटेल्स आपको हमेशा देते रहते हैं। आप ही लोगों ने कमेंट किया था कि सर ये जो पैडल मशीन पैडल होता है जिससे बोलते हैं, अपने आप बोलते हैं उससे कुछ फर्क नहीं पड़ने वाला है, आप अपने लैंग्वेज के अनुसार समझिए। तो उसका असेंबल करने का एक वीडियो बनाई थी, मैं वीडियो आप लोगों को प्रोवाइड कोई बात नहीं, हलवा तो कोई सीखन के तक मार्ग में जीवा तो ओकरा भी न कमानी है। सब बिना सब के होई छे सर। अब जैसे कि हम कहां से लेके आए, अभी तो फिलहाल तोड़े ना खोजता बा। ई अथी आई वाला बासर हां में कहां है ये कैसे बता तू। ये हमें इतना ही ना हम ये चौलका एकरा में उल्टा दे देला है। ई चौलका जे हवा ना, जे ई पट्टी रहता है वही हवा ला या। अगर सही हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, दोस्तों को बताइए। और भी कोई वीडियो चाहिए तो कमेंट करता सब नया नया फंक्शन देते रहा है। That is how I feel.
घटवा सब साइज के ना थे यार। एकरा में कट्ठा बिठाना पड़ेगा, घाट बराबर नहीं कट्ठा इस साइज के क्या करना पड़ेगा उसको? इसी रहेगा ऊपर। कोई भेज दो।